Hello friends, my name is Mohit. I am a final year MBBS student in a government medical college and today in this video we will study about an important topic heart sound. तो हर्ट साउंड एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसको आप फिजियोलॉजी में भी पढ़ोगे, इसको आप मेडिसिन में भी पढ़ोगे, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है ये मेडिसिन वाले सब्जेक्ट में जो आप फाइनल ईयर में पढ़ोगे। तो सबसे पहले बात मैं आपको बताऊं तो हमारे पास टोटल 4 तरह की हर्ट साउंड्स होती हैं, S1, S2, S3, S4। उसके अलावा भी कुछ साउंड्स आती हैं, उनके बारे में भी बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर। हम बात करेंगे हर्ट साउंड्स की ऑन द बेसिस ऑफ द कार्डियक साइकिल। जो भी हमारी कार्डियक साइकिल होती है इन डायग्राम्स की मदद से मैं वो समझाने की कोशिश करूँगा। उसके अलावा मैं आपको स्टेथोस्कोप से बताऊंगा कि कौन सी हर्ट साउंड कौन से पार्ट ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनी जाती है, उसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। तो हमारे पास जो है 4 हर्ट साउंड्स मेनली पढ़नी है, S1, S2, S3, S4। स्टार्ट करते हैं हमारे पास S1 के साथ। तो जो फर्स्ट हर्ट साउंड है जिसको हम S1 बोलते हैं, ये किस वजह से आती है? इट इज़ ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द मिट्रल एंड द ट्राइकस्पिड वॉल्स। कहाँ होती है मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्स? हमें पता है ये हमारा हर्ट है, ठीक है। ये एट्रिया हो गया ऊपर में और नीचे में वेंट्रिकल हो गया। तो जो हमारा एट्रिया और वेंट्रिकल है उनको अलग करती हैं कुछ वॉल्स होती हैं। यहाँ पे एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो सेप्टम है वहाँ पे कुछ वॉल्व्स प्रेजेंट होती हैं। लेफ्ट साइड में जो वॉल्व होती है उसको बोलते हैं मिट्रल वॉल्व और राइट साइड में जो वॉल्व होती है उसको बोलते हैं हम ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। तो ये 2 वॉल्व्स होती हैं और जब ये दोनों वॉल्व्स बंद होती हैं ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, उस वजह से जो साउंड आती है उसको हम बोलते हैं फर्स्ट हर्ट साउंड, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिखा है M1T1C, मतलब मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व के क्लोजर की वजह से आ रही है फर्स्ट हर्ट साउंड M1T1C, ठीक है। अब बात करें इसके मैकेनिज्म की, तो क्यों आती है ये हर्ट साउंड? होता क्या है, ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व्स जो है हमारी वो बंद हो जाती है। और जब ये दोनों वॉल्व्स बंद हो जाती हैं तो जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश करता है तो जो आगे जो एओर्टा है और जो पल्मोनरी आर्टरीज है उनकी जो वॉल्स है वो भी अभी तक खुली नहीं होती, तो ब्लड पीछे जाने की कोशिश करता है और जिसके कारण जो ये वॉल्स है उनकी बैक बल्जिंग हो जाती है, मतलब कुछ इस तरह से पीछे की तरफ बल्ज कर जाती हैं। लेकिन इसको बल्ज करने से रोकता कौन है? वो है टोट कॉर्डा टेंडिनी। कॉर्डा टेंडिनी जो है, जो मसल्स हैं वो उसको वापस जो वॉल्स हैं उनको पीछे की तरफ बैक बल्जिंग होने से उनको रोकती हैं, जिसके कारण ब्लड जो है वो सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाता है और इसी के कारण वाइब्रेशन होती है वॉल्व्स की, ब्लड की और वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल की, जिसके कारण हमें सुनाई देती है हमारे पास फर्स्ट हर्ट साउंड, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। बैक बल्जिंग को कौन रोकता है? टोट कॉर्डा टेंडिनी, ठीक है। अब बात करते हैं कि फर्स्ट हर्ट साउंड हमें सुनाई कहाँ पे देती है। ये हमें सुनाई देती है एपेक्स ऑफ द हर्ट पे। अब एपेक्स ऑफ द हर्ट है कहाँ पे? ये है एक क्लिनिकल क्वेश्चन, ठीक है। अब क्योंकि ये चीज़ मैं आपको बोल के नहीं समझा सकता एपेक्स ऑफ द हर्ट कहाँ पे है। बोल के समझा दूंगा, थ्योरी याद कर लोगे, लेकिन देखोगे नहीं तब तक याद नहीं होगा। तो क्लिनिकल नॉलेज को एक्वायर करने का जो बेस्ट मेथड है वो है कि उसको प्रैक्टिकली समझा जाए, ठीक है, या प्रैक्टिकली उसको देखा जाए। तो जो आजकल जो नीट पीजी या नेक्स्ट एग्जाम जो हो रहा है उसमें भी जो क्वेश्चंस जो हैं वो ज़्यादातर क्लिनिकल बेस्ड आ रहे हैं और क्लिनिकल नॉलेज ही आपकी टेस्ट की जाती है। अपना आपको बताता हूँ कि मैं क्लिनिकल प्रैक्टिस कैसे कर रहा हूँ, अपने जो भी टॉपिक्स हैं उनको क्लिनिकली कैसे अपने कॉन्सेप्ट जो है उनको स्ट्रॉन्ग कर रहा हूँ। तो जैसे कोई भी टॉपिक कॉलेज में पढ़ाया जाता है, मैं रूम पे आके या फिर हॉस्टल में आके उस टॉपिक को प्रेपलेटर से उसकी वीडियो देख लेता हूँ, क्योंकि प्रेपलेटर में क्या है, प्रेपलेटर में आपको क्लिनिकल बेस्ड वीडियोस देखने को मिलेंगी। मतलब जो वीडियो जो टॉपिक का प्रेपलेटर में पढ़ाया जा रहा है उसमें जो भी आपको मान लो कुछ ऑपरेशन के बारे में कुछ बताया जा रहा है, मान लो सर्जरी में कोई ऑपरेशन के बारे में बताया जा रहा है, तो उसकी वीडियो भी वहाँ पे प्रेपलेटर ने डाल रखी है ऑपरेशन होते हुए की। तो उस चीज़ को जब आप देखोगे तो आपको रूम पे बैठे आपको क्लिनिकल नॉलेज देखने को मिलेगी, क्योंकि उसके लिए आपको ज़रूरी नहीं कि हर टाइम आप हॉस्पिटल में जाके ही उस चीज़ को देख पाओ, तो आप उसको रूम पे बैठ के भी देख सकते हो। तो प्रेपलेटर ने अपनी वीडियोस के अंदर क्लिनिकल जो ऑपरेशन थिएटर में जो चीज़ हो रही है, जो क्लिनिकल प्रोसीजर्स हो रहे हैं उनके वीडियोस डाल रखे हैं। उसके अलावा हर चीज़ को क्लिनिकली कोरिलेट करके वो बताते हैं, इसलिए मैं प्रेपलेटर को प्रेफर करता हूँ। उसके अलावा आपको क्लिनिकल केस डिस्कशंस भी देखने को मिलेंगे। क्लिनिकल केस डिस्कशन में क्या होता है कि जब आप क्लिनिकल सब्जेक्ट्स पढ़ोगे, EI, ENT या फिर मेडिसिन, सर्जरी, ये सब चीज़ों में, तो वहाँ पे एक हिस्ट्री टेकिंग नाम की चीज़ होती है। मतलब आप पेशेंट को कैसे अप्रोच करते हो, तो हिस्ट्री टेकिंग के लिए बेस्ट यहाँ पे प्रेपलेटर ने क्या कर रखा है, क्लिनिकल केस डिस्कशंस करके एक अलग से पोर्शन बना रखा है, जिसमें लगभग 180 से 190 वीडियोज़ वहाँ पे है क्लिनिकल केस डिस्कशंस की, जिसमें आप अलग अलग केसेस को पढ़ सकते हो। मान लो प्यूरल इफ्यूजन का केस है मेडिसिन में, अलग अलग केसेस को आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हो। इसके अलावा प्रेपलेटर में आपको टोटल जो 19 सब्जेक्ट्स हैं MBBS के, उन सबके रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। क्वेश्चन बैंक्स अवेलेबल होंगे जिससे आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो एंड प्रिंटेड नोट्स भी आप ले सकते हो उनके जो वीडियोज़ हैं उनके, जिससे आपको नीट पीजी या नेक्स्ट की तैयारी में बहुत ईजी हो जाएगा। सो डाउनलोड द प्रेपलेटर ऐप फ्रॉम द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, और अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करते हो तो आपको 24 आवर्स के लिए कंटेंट पूरा फ्री मिलेगा अगर आप न्यू यूज़र हो। और अगर आपको प्रेपलेटर की सब्सक्रिप्शन लेनी है और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो यूज़ करो कोड SMT20 फॉर दिस एंड एन्जॉय योर क्लिनिकल लाइफ। बेस्ट ऑफ लक।
तो मैं आपको बता रहा था एपेक्स ऑफ द हर्ट के बारे में। तो एपेक्स ऑफ द हर्ट की लोकेशन अगर हम बात करें, थ्योरेटिकली बात करें, तो ये होती है हमारे लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट, 5th इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर एंड मिड क्लेविकुलर लाइन पे। मतलब जो हमारी, मान लो ये एक इंसान है, ठीक है, और ये उसकी चेस्ट हो गई, ठीक है, ये उसका चेस्ट वाला रीजन हो गया। तो हम यहाँ से इंटरकोस्टल स्पेस गिनना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, इंटरकोस्टल स्पेस गिनना स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। तो जो 5th इंटरकोस्टल स्पेस है वहाँ पे मिलेगा, लेकिन 5th इंटरकोस्टल स्पेस तो बहुत बड़ा है लंबाई में ऐसे। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हमारी क्लेविकल होती है, ठीक है, क्लेविकल बोन के बीचों बीच एक लाइन खींचेंगे, इसको बोलते हैं मिड क्लेविकुलर लाइन। तो 5th इंटरकोस्टल स्पेस में मिड क्लेविकुलर लाइन लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट, यहाँ पे इस पॉइंट पे हमारे पास, ये वाला जो पॉइंट है, यहाँ पे हमारे पास होती है एपेक्स ऑफ द हर्ट। तो एपेक्स ऑफ द हर्ट पे हमें S1 जो है वो बहुत अच्छे से सुनाई देती है, इसलिए हम इसको एपेक्स पे ही सुनने की कोशिश करते हैं। और इसको हम बेसिकली डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। मैं आपको स्टेथोस्कोप दिखाऊंगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी साउंड डायफ्राम से सुनते हैं, कौन सी बेल से सुनते हैं, उसके बारे में। अभी याद रखो कि S1 को बेस्ट डायफ्राम से सुना जा सकता है, क्योंकि ये एक हाई पिच साउंड है, हाई पिच साउंड है, तो इसको डायफ्राम से सुनते हैं, ये बात याद रखना। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैंने आपको बताया था, इसमें मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ एक बार सारा कार्डियक साइकिल किस तरह से होता है। तो सबसे पहले हमारे पास होता है एट्रियल सिस्टोल, ठीक है, जो हमारा एट्रिया है वो कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करता है, और एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के कारण 30% फीलिंग होती है वेंट्रिकल्स की। 30% होती है तो मतलब बची हुई 70% कहाँ गई? तो बची हुई 70% जो है वो हमारी डायस्टोल के टाइम पे होती है। मतलब उसके लिए कोई कॉन्ट्रैक्शन की जरूरत नहीं होती, वो अपने आप ही बिना कॉन्ट्रैक्शन के ही ब्लड आ जाता है वेंट्रिकल के अंदर, उसको बोलते हैं रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, वो भी आएगा लास्ट में ये रहा, ठीक है। तो एट्रियल सिस्टोल के कारण 30% फिलिंग हुई हमारी वेंट्रिकल्स की। अब हमारे वेंट्रिकल्स में जो है वो ब्लड भर चुका है, ठीक है, अब ये फुल हो चुके हैं। तो अब ये चाहते हैं कि ठीक है अब बंद कर दो, ऊपर से ढक्कन बंद कर दो। अब ढक्कन क्या था? ढक्कन हमारे पास थी वोल्स। कौन सी वोल्स थी? राइट साइड में थी ट्राइकस्पिड वोल्स, लेफ्ट साइड में थी हमारे पास माइट्रल वोल्स, ठीक है। अब हमें ढक्कन बंद करना है, तो ये मैंने यहाँ पे ढक्कन इस तरह से बंद कर दिया। अब ऊपर वाला ढक्कन बंद है। अब वेंट्रिकल चाहते हैं कि अब मैं कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड को पूरी बॉडी को पहुंचा दूं। एट्रिया ने अपना काम कर दिया, वेंट्रिकल चाहते हैं मैं कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड पूरी बॉडी में पहुंचा दूं। तो वो कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट करते हैं, तो ऊपर वाली वोल्स तो हो गई हैं बंद, लेकिन नीचे वाली जो वोल्व्स है, मतलब इनको ब्लड पहुंचाने के लिए क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल एओर्टा में ब्लड देगा और राइट वेंट्रिकल जो है वो पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड देगा। लेकिन जो एओर्टा की जो वोल्व है, जो एओर्टा को बंद करके रखी है, वो है एओर्टिक वोल्व, और पल्मोनरी वोल्व जो है वो पल्मोनरी आर्टरी को बंद करके रखी हुई है। तो ये भी अभी तक नहीं खुले हैं। ये बोल रहा है, वेंट्रिकल बोल रहा है कि आगे का ढक्कन खुला नहीं है, मैं ब्लड को भेजूँ कहाँ पे, लेकिन वो गुस्से में कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देता है। तो जो कॉन्ट्रैक्ट तो करता है, लेकिन ब्लड ना तो पीछे की तरफ जा सकता क्योंकि पीछे का ढक्कन बंद है, ना आगे जा सकता क्योंकि आगे का ढक्कन भी बंद है। तो इस वजह से जो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होती है उसमें वॉल्यूम ऑफ ब्लड चेंज नहीं होती, बट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देता है, इसलिए इसको बोलते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। और जो मैंने आपको बताया था कि जो ढक्कन बंद हुआ था ऊपर वाला, मतलब ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वोल्व जो बंद हुई थी, उसके कारण जो साउंड आई थी वो हमारे पास थी S1 हर्ट साउंड। तो S1 हर्ट साउंड पता चल गया कब आई है? जब माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वोल्व एकदम से बंद करती है ना, तो उसकी आवाज़ आती है S1 हर्ट साउंड, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि अब गुस्से में वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया, तो हमने सोचा कि ढक्कन आगे वाला खोल ही देते हैं, बॉडी को भी ब्लड की ज़रूरत है। तो जो एओर्टिक वोल्व थी लेफ्ट साइड में वो खुल जाती हैं, और जो पल्मोनरी वोल्व्स थी राइट साइड में वो भी खुल जाती हैं। तो जो दोनों वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो जाना स्टार्ट हो जाता है एओर्टा में एंड पल्मोनरी आर्टरीज के अंदर, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ठीक है। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ब्लड आगे की तरफ जा सकता है क्योंकि आगे का जो ढक्कन था वो खुल चुका है। इसके कारण जो साउंड आती है उसको बोलते हैं इजेक्शन क्लिक। आगे जाके फिर से बताऊंगा। जो साउंड एओर्टिक वोल्व और पल्मोनरी वोल्व के खुलने के कारण आती है वो होती है इजेक्शन क्लिक। इतने अच्छे से सुनाई नहीं देती है हमको, इसलिए हम इसको इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं। इजेक्शन क्लिक कब आती है याद रखना, एओर्टिक एंड पल्मोनरी वोल्व के ओपनिंग पे। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि अब वेंट्रिकल ने ब्लड आगे भेज दिया है, अब एओर्टा बोल रही है कि सारा ब्लड मैंने ले लिया है, अब तुम ढक्कन बंद कर दो, नहीं तो मेरा सारा ब्लड वापस वेंट्रिकल में चला जाएगा। तो अब हमने क्या किया, एओर्टिक और जो पल्मोनरी वोल्व्स थी उनको बंद कर दिया। अब जो ब्लड एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी में वो पीछे नहीं आ सकता, वो सिर्फ आगे की तरफ जाएगा बॉडी में और लंग्स के पास, ठीक है। तो ये वाली बात हो गई। अब क्या होता है कि फिर से क्लोज चैम्बर बन गया, क्योंकि ना तो ऊपर वाली वोल्व्स खुल रही हैं, मतलब ऊपर वाला जो ढक्कन था ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वोल्व्स वो भी नहीं खुली है, और एओर्टिक एंड पल्मोनरी वोल्व्स ये भी बंद है। फिर उसके बाद जो है वेंट्रिकल अभी रिलैक्स करना स्टार्ट कर देता है। कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था वो रिलैक्स करता है, लेकिन अब जो वॉल्यूम अंदर है वो तो चेंज नहीं होगी क्योंकि बंद है हर जगह से, तो रिलैक्स कर रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो एक आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन था क्योंकि उस टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा था, अभी रिलैक्स कर रहा है, तो आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन
अब जो साउंड आई थी, जो एओर्टिक और जो पल्मोनरी वॉल्व बंद हुई, उसकी वजह से जो साउंड आई उसको बोलते हैं सेकंड हर्ट साउंड। मतलब हमारी जो मेन जो साउंड्स हैं हर्ट की, वो बंद होने की वजह से हो रही हैं। एक S1 है और एक S2 है। S1 ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व के बंद होने के कारण आई, और S2 पल्मोनरी एंड एओर्टिक वॉल्व्स के बंद होने के कारण आई। नेक्स्ट स्टेज की तरफ चलें तो अब क्या होगा, अब ये रिलैक्स कर चुका है और ऊपर से क्या होता है, जो ये वाले फेज थे आइसोवोल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, अब जो ब्लड है वो हमारा एट्रिया में भरना शुरू हो जाता है ऊपर से। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेज में क्या होगा कि ऊपर से जैसे जैसे ब्लड भरता है तो एट्रिया में प्रेशर बिल्डअप होता है, जिसके कारण ये जो वोल्व्स हैं, जो हमारे ढक्कन थे एओर्टिक कह रहा हूँ, ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वोल्व्स जो थी वो खुल जाती हैं, जिसके कारण जो है वो ब्लड डायस्टोल के अंदर बिना किसी कॉन्ट्रैक्शन के चला जाता है वेंट्रिकल में। ग्रेविटी के कारण एट्रिया से सीधा वेंट्रिकल में चला जाता है, इन ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वोल्व्स के खुलने के कारण। अब इन दोनों के खुलने के कारण जो साउंड आई उसको हम बोलते हैं ओपनिंग स्नैप। ठीक है, फिर से बताऊंगा, याद हो जाएगा, टेंशन मत लो। तो रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग इस स्टेज को हम बोलते हैं क्योंकि इसमें बिना किसी प्रेशर के, बिना किसी कॉन्ट्रैक्शन के वेंट्रिकल फिल हो रहे हैं रैपिडली। इसकी वजह से होती है 70% फिलिंग ऑफ द वेंट्रिकल्स। अब जो बचा हुआ 30% है वो एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब आएगा। 70% तो नॉर्मली आ गया और 30% एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के कारण आएगा। तो अब मैंने पूरा समझा दिया है, अब आपको ईजी रहेगा हर्ट साउंड समझने में। तो मैंने यहाँ पे S1 तो यहाँ पे आपको क्लियर कर दी थी मोस्टली कि S1 आती है मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व के क्लोजर के कारण, बेस्ट हर्ड एट द एपेक्स ऑफ द हर्ट विद द डायफ्राम ऑफ स्टेथोस्कोप, और S1 एक हाई पिच साउंड है। अब चलते हैं हम S2 की तरफ। S2 से पहले एक और बात मैं आपको बताऊं कि जो S1 जो थी, S1 हर्ट साउंड जो है उसके दो कंपोनेंट्स हैं। टू कंपोनेंट्स आर देयर, वन इज द मिट्रल कंपोनेंट एंड अदर इज द ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। अब मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड कंपोनेंट अलग अलग क्यों है, क्योंकि मिट्रल वॉल्व बंद हो रही है और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद हो रही है। तो मिट्रल वॉल्व बंद होने के कारण आता है मिट्रल कंपोनेंट, और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद होने के कारण आता है ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। हो सकता है थोड़ा बहुत दोनों में डिफरेंस हो, मिट्रल पहले बंद हो जाए फिर ट्राइकस्पिड हो, तो इसलिए दो कंपोनेंट्स हमें कई बार अलग अलग सुनाई देते हैं। वन इज द मिट्रल कंपोनेंट, अदर इज द ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। अगर बहुत ज़्यादा टाइम डिफरेंस हो जाता है दोनों के सुनने, मतलब S1 हर्ट साउंड में भी दो अलग अलग साउंड सुनाई दे, मिट्रल की अलग और ट्राइकस्पिड की अलग, बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो, तो इसको बोलते हैं वाइड स्प्लिटिंग ऑफ द S1 हर्ट साउंड। इसके बारे में बाद में पढ़ेंगे क्लिनिकल कंडीशंस में। तो कंपोनेंट्स मैंने आपको बता दिए। अब चलते हैं सेकंड हर्ट साउंड। मैंने आपको बताया सेकंड हर्ट साउंड कब आती है, जब हमारी एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व बंद होती हैं। कब बंद होती हैं, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हो चुका होता है, उसके बाद जब ये वॉल्व्स बंद होती हैं तब आती है हमारे पास सेकंड हर्ट साउंड। देखो यहाँ पे S2 आई थी कब, जब ये दोनों वॉल्व्स एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व्स बंद हो गई थी। ठीक है, इसी तरह से S2, जैसे S1 के दो कंपोनेंट थे, S2 के भी दो कंपोनेंट है। एक है एओर्टिक कंपोनेंट जो एओर्टिक वॉल्व बंद होने के कारण आता है, और एक है पल्मोनरी कंपोनेंट जो पल्मोनरी वॉल्व के बंद होने के कारण आता है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। उसके अलावा एक और चीज़ है कि A2 जो है वो हमेशा P2 से पहले सुनाई देती है। मतलब ये हमारा मान लो A2 सुनाई दिया हमको और ये P2 सुनाई दिया हमको, मतलब पहले एओर्टिक वॉल्व बंद हुई फिर पल्मोनरी वॉल्व बंद हुई, दोनों के बीच में जो टाइम डिफरेंस है वो 30 मिलीसेकंड का होता है। 30 मिलीसेकंड या उससे कम का टाइम है तो वो नॉर्मल है। ठीक है, ये हमें देखने को मिलता है। कभी भी अगर P2 A2 से पहले सुनाई देती है तो वो जो है वो पैथोलॉजिकल है, कभी भी फिजियोलॉजिकल नहीं होता। फिजियोलॉजिकली हमेशा A2 P2 से पहले आती है, ये बात याद रखना। उसके अलावा इसकी क्लिनिकल कंडीशंस जो है वो बाद में पढ़ेंगे, कब P2 A2 से पहले आएगी, कब क्या होगा। अब एओर्टिक और पल्मोनरी अलग अलग सुनने के लिए हम अलग अलग जगह पे स्टेथोस्कोप रख के इनको सुनते हैं, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो जो टाइम लैग मैंने आपको बताया A2 एंड P2, मतलब एओर्टिक कंपोनेंट और पल्मोनरी कंपोनेंट जो है S2 का, उसके बीच का टाइम डिफरेंस जो है वो 30 मिलीसेकंड होता है। इसको फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग बोलते हैं। फिजियोलॉजिकल है, 30 से ज़्यादा हुआ तो पैथोलॉजिकल हो सकता है, उससे कम जो है वो फिजियोलॉजिकल है। ठीक है, बेस्ट अप्रिशिएटेड कब होता है, एट द टाइम ऑफ इंस्पिरेशन। मतलब जो स्प्लिटिंग जो है वो हमको बेस्ट कब सुनाई देती है, इंस्पिरेशन के टाइम पे। तो इसलिए हम क्या करते हैं, जब भी हमें S2 सुननी होती है तो हम स्टेथोस्कोप को अब्स पॉइंट पे रखते हैं। ठीक है, अब्स पॉइंट क्या है, अब्स पॉइंट लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट में होता है, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में होता है। S1 हम फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में सुन रहे थे, एपेक्स ऑफ द हार्ट पे, लेकिन S2 जो है वो एपेक्स पे नहीं, हम अब्स पॉइंट पे सुनते हैं। अब्स पॉइंट किसको बोलते हैं, लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट, थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस एंड द पैरास्टर्नल लाइन। ठीक है, ये बात याद रखना। उसके अलावा जब हम अब्स पॉइंट पे S2 सुनते हैं तो हम पेशेंट को बोलते हैं कि डीप इंस्पायर करो और अपनी जो सांस है उसको थोड़ी देर रोक के रखो। डीप इंस्पिरेशन के बाद हम इसको चेक करते हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि उस टाइम पे जो S2 की स्प्लिटिंग है वो सबसे अच्छे से चेक होती है। ठीक है, मतलब कि हम देखते हैं कितना स्प्लिटिंग हो रहा है A2 और P2 के बीच में। अगर स्प्लिट लेस देन 30 मिली सेकेंड है तो उसको नैरो स्प्लिट बोलते हैं, और अगर स्प्लिट मोर देन 30 मिली सेकेंड है तो उसको वाइड स्प्लिट बोलते हैं। मतलब A2 P2 का गैप अगर मोर देन 30 मिली सेकेंड है तो उसको वाइड स्प्लिट हम बोलते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया S2 हर्ट साउंड।
अब हमारे पास दो हर्ट साउंड आएंगी, एक है इजेक्शन क्लिक और एक है ओपनिंग स्नैप। मैंने आपको बताया था इजेक्शन क्लिक और ओपनिंग स्नैप। इजेक्शन क्लिक कब आती है? S1 हर्ट साउंड के बाद। क्यों आती है? क्योंकि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व्स जब ओपन होते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पे, उसके कारण जो साउंड आते हैं उसको इजेक्शन क्लिक बोलते हैं। और S2 हर्ट साउंड के बाद आती है ओपनिंग स्नैप। ओपनिंग स्नैप किसको बोलते हैं? ट्राइकस्पिड एंड द मिट्रल वॉल्व की ओपनिंग को, ठीक है। तो इजेक्शन क्लिक इज हर्ड आफ्टर S1 हर्ट साउंड, मैंने आपको दिखाया अभी, ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व, ठीक है। ओपनिंग स्नैप कब आएगा? S2 हर्ट साउंड के बाद और ड्यू टू ओपनिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। देखो याद रखो, सबसे पहले हमारे पास ट्राइकस्पिड मिट्रल वॉल्व बंद होंगे तो S1 आया, फिर इनके बंद होने के बाद अगले वाले वॉल्व्स खुलने चाहिए, कौन से? एओर्टिक एंड पल्मोनरी, उसके कारण क्या आएगा? इजेक्शन क्लिक। अब उसके बाद क्या होना चाहिए? एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व खुले थे, अब वो बंद भी होने चाहिए, तो S2 हर्ट साउंड आएगा। अब क्या हुआ था कि S1 हर्ट साउंड में ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व बंद हुए थे, तो अब उनको खुलना जरूरी है ताकि वेंट्रिकल में दोबारा ब्लड आ सके, तो उसको बोलते हैं ओपनिंग स्नैप, ठीक है। तो ये चार साउंड्स याद रखना। तो ये हमने बात करी। अब चलते हैं हम S3 मतलब थर्ड हर्ट साउंड की तरफ। क्यों आती है थर्ड हर्ट साउंड? ड्यू टू रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग इमीडिएटली आफ्टर द ओपनिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। अब ये समझना बहुत ज़रूरी है कि थर्ड हर्ट साउंड फिजियोलॉजिकल होगी या पैथोलॉजिकल होगी, क्योंकि दोनों चीज़ हो सकती है। तो S3 क्यों आती है? जब हमारा मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व जब खुलता है, देखो ये मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व यहाँ पे खुला था, इसके खुलने के कारण जब ब्लड इतनी ज़्यादा रैपिडली जब वेंट्रिकल में आता है ना, इसको हम रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग बोलते हैं, तो उस रैपिड फिलिंग ऑफ द ब्लड इनटू द वेंट्रिकल्स के कारण यहाँ पे हमारे पास आती है थर्ड हर्ट साउंड। तो थर्ड हर्ट साउंड इज ड्यू टू रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग इमीडिएटली आफ्टर द ओपनिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये कब आएगी? S3 कब आएगी? S3 S2 के बाद आएगी, ठीक है। S2 के बाद नहीं, ओपनिंग स्नैप के भी बाद आएगी। मतलब ये वॉल्व्स खुल गई ना, उसके बाद ही तो आई है हमारे पास। वॉल्व्स खुलने के बाद ही तो ब्लड रैपिडली भरेगा वेंट्रिकल्स में, तो ओपनिंग स्नैप के बाद हमारे पास आती है थर्ड हर्ट साउंड। ये एक लो पिच साउंड है। हमने अब तक पढ़ा था कि S1 S2 दोनों हाई पिच साउंड थी, लेकिन S3 जो है वो एक लो पिच साउंड है। उसके अलावा ये एक अर्ली डायस्टोलिक साउंड है। मतलब रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग क्या है? वो एक डायस्टोल ही तो है, वो डायस्टोल वाली टाइमिंग चल रही है उस टाइम पे। तो डायस्टोल के शुरुआत में ही हमारे पास S3 हर्ट साउंड सुनने को मिल जाती है। तो S3 को हम प्रोटोडायस्टोलिक या वेंट्रिकुलर गैलोप भी बोलते हैं। कहाँ पे सुनते हैं इसको? भी एपेक्स ऑफ द हर्ट पे सुनते हैं, लेकिन इसको बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। ये बात मैं बताऊंगा आपको, क्योंकि लो पिच साउंड है तो बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनाई देगी। उसके अलावा ये S2 हर्ट साउंड के 0.12 टू 0.18 सेकंड्स के बाद आती है। देखो कितनी कम डिफरेंस है, लेकिन हमें फिर भी ज़्यादा लगता है जब हम सुनाई देंगे, मतलब सुनेंगे हर्ट साउंड को। तो S2 हर्ट साउंड के 0.12 टू 0.18 सेकंड्स के बाद S3 हर्ट साउंड सुनाई देती है। कब सुनाई देती है? डायस्टोल जब चल रहा होता है उस टाइम पे सुनाई देती है। अर्ली डायस्टोलिक साउंड है ये। कोजेस क्या क्या है? S3 हर्ट साउंड फिजियोलॉजिकल कब होती है? बच्चों में फिजियोलॉजिकल है। मान ली किसी बच्चे में S3 सुनाई दे रहा है तो वो फिजियोलॉजिकल है, नॉर्मल है। यंग अडल्ट्स लेस देन 40 ईयर्स ऑफ एज है तो वो भी नॉर्मल है, और प्रेगनेंसी में अगर सुनाई दे रही है तो वो भी नॉर्मल है। लेकिन ये पैथोलॉजिकल कब होती है? जब एज मोर देन 40 ईयर्स होती है किसी अडल्ट की, और उसमें अगर हमें S3 सुनाई दे रही है तो वो पैथोलॉजिकल हो सकता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रख के रखना, अगर 40 ईयर से ज़्यादा एज है और आपको S3 सुनाई दे रही है तो वो पैथोलॉजिकल हो सकती है। क्या क्या पैथोलॉजी हो सकती है? लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, राइट वेंट्रिकुलर फेलियर, एओर्टिक रिगर्गिटेशन हो, ये सब कंडीशंस में हमें देखने को मिल सकता है S3 हर्ट साउंड। उसके बाद बात करते हैं हमारे पास फोर्थ हर्ट साउंड के बारे में। तो फोर्थ हर्ट साउंड क्यों आती है? फोर्थ हर्ट साउंड आती है ड्यू टू फोर्सफुल एम्प्टिंग ऑफ द एट्रियम इनटू द स्टिफ या नॉन कॉम्प्लाइंट वेंट्रिकल। अब ये एक ऑलवेज पैथोलॉजिकल कंडीशन है। S4 जो है वो हमेशा पैथोलॉजिकल है, मतलब कोई ना कोई बीमारी में ही सुनाई देगी। नॉर्मली आपको किसी भी पर्सन में S4 सुनाई नहीं देगी, और S4 सुनाई दे रही है मतलब उस पर्सन को कोई ना कोई डिजीज़ है, ये बात ध्यान रखना। अब होता क्या है, मान लो किसी पर्सन में वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो गई है, मतलब जो वेंट्रिकल था वो पूरी तरह से, मान लो राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो गया, वेंट्रिकल पूरी तरह से फूल गया, ठीक है, और वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी के कारण वेंट्रिकल जो है वो स्टिफ बन गया, मतलब वो ज़्यादा स्ट्रेचेबल नहीं रहा, वो पूरा स्टिफ बन गया है। तो अब जब एट्रिया जो ब्लड इसमें भेजेगा तो नॉर्मली तो ब्लड कम जाएगा, अब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड इसमें भेजना चाहेगा, लेकिन ये तो वेंट्रिकल जो है वो तो टाइट हो रखा है पूरा, तो फिर भी ब्लड पहुंचाने के लिए एट्रिया को बहुत ज़्यादा दम लगाना पड़ता है। उसके कारण जो साउंड आती है उसको हम बोलते हैं S4 हर्ट साउंड, इसलिए इसको एट्रियल गैलोप भी बोलते हैं, क्योंकि एट्रिया को बहुत दम लगाना पड़ रहा है इसके अंदर, ड्यू टू फोर्सफुल एम्प्टिंग ऑफ एट्रिया इनटू द स्टिफ या नॉन कॉम्प्लाइंट वेंट्रिकल।
बेस्ट हर्ट एट द एपेक्स, एपेक्स में सुनाई देती है विद द बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप, क्योंकि ये भी एक लो पिच साउंड है। उसके अलावा हमेशा पैथोलॉजिकल होती है, जैसे हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी है, फिजियोलॉजी में आपने पढ़ा होगा, या फिर सिस्टेमिक हाइपरटेंशन है किसी पेशेंट को, हाइपरटेंशन के टाइम पे भी ब्लड प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो जाती है, ठीक है, या फिर राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी हो गई है पल्मोनरी हाइपरटेंशन के कारण। तो इन सब कंडीशंस में हमें S4 देखने को मिल सकती है। अब इसकी एक पूरी समरी मैं आपको दे देता हूँ, इस वाले डायग्राम से आपको इसकी पूरी समरी मिल जाएगी। तो सबसे पहले हमें S1 हर्ट साउंड सुनाई दी थी, ठीक है, सबसे पहले S1 सुनाई दी थी, फिर हमें इजेक्शन क्लिक सुनाई दी, ठीक है, याद रखना S1 देन इजेक्शन क्लिक। उसके बाद हमें S2 सुनाई दी क्योंकि एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व बंद हुए। उसके बाद हमें ओपनिंग स्नैप सुनाई दी क्योंकि ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व्स ओपन हुए। देन हमें S3 सुनाई देगी, ठीक है, S3 क्यों हुई, क्योंकि रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के फेज में हमें सुनाई देती है अर्ली डायस्टोल में। उसके बाद हमें S4 सुनाई दे सकती है, लेकिन S4 हमेशा पैथोलॉजिकल होती है, ये बात याद रखना, S4 कभी भी नॉर्मली सुनाई नहीं देगी, ठीक है। और S4 के बाद फिर S1, तो ये एक सीक्वेंस है, S1 देन इजेक्शन क्लिक देन S2 देन ओपनिंग स्नैप देन S3 देन S4 एंड देन S1। कोई पूछे इजेक्शन क्लिक कब सुनाई देती है, S1 के बाद, S2 के बाद कौन सी होती है, ओपनिंग स्नैप, S3 से पहले ओपनिंग स्नैप, और S3 S1 से पहले सुनाई देगी। ये सब चीज़ें आपको इस वाले डायग्राम से याद हो जाएगा। तो S1 और S2 के बीच में जो फेज था, S1 क्या था, ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व का बंद होना, और S2 एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व का बंद होना, इसके बीच वाले फेज को हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल बोलते हैं। और S2 से ओपनिंग स्नैप का जो बीच का फेज था उसको हम आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने बात किया रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग के टाइम पे हमें S3 सुनाई देती है। देन डायस्टेसिस, डायस्टेसिस क्या होता है, इट इज़ अ पीरियड व्हेन हार्ट विल हैव लीस्ट मोटर एक्टिविटी, मतलब सबसे कम मोटर एक्टिविटी होती है इस टाइम पे हार्ट की। उसके अलावा एट्रियल सिस्टोल के टाइम पे अगर हमें सुनाई देगी तो S4 सुनाई देगी, ये बात याद रखना। और सिस्टोल के बाद हमें S1 सुनाई देती है क्योंकि वो बंद हो जाती है वॉल्व्स। तो अब यहाँ पे बात करें कौन सी साउंड हाई पिच साउंड थी, कौन सी लो पिच साउंड थी, तो मैं इसको स्टेथोस्कोप से आपको समझाता हूँ। तो ये हमारे पास स्टेथोस्कोप है। स्टेथोस्कोप में दो पार्ट होते हैं आगे में, ये एक डायफ्राम होता है, जो बड़े वाला होता है इसको हम डायफ्राम बोलते हैं, और जो छोटे वाला होता है इसको हम बेल बोलते हैं, ठीक है। अब जो भी साउंड हाई पिच साउंड होगी उसको हम बड़े वाले पार्ट से सुनाई देंगे, हाई पिच बड़े पार्ट से सुनेंगे मतलब डायफ्राम से सुनेंगे, और जो साउंड लो पिच होगी उसको हम छोटे पार्ट से सुनेंगे, उसको हम बोलते हैं लो पिच साउंड। तो बड़े वाले पार्ट मतलब डायफ्राम से कौन कौन सी हर्ट साउंड सुनाई देंगी हमको, तो बड़े वाले पार्ट से हमें सुनाई देंगी यहाँ पे S1, S2, इजेक्शन क्लिक एंड द ओपनिंग स्नैप। तो ये हाई पिच साउंड्स है और इनको हम डायफ्राम से सुनते हैं, जबकि जो S3 एंड S4 हैं ये लो पिच साउंड्स है और इनको हम बेल ऑफ द स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। तो ये था यहाँ पे हर्ट साउंड्स का पूरा वीडियो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।